सो गाइस इस वीडियो में हम आपको रॉयल का आप देख सकते हो गाइस, आपको रॉयल कंपनी का अलाउ व्हील आपको स्प्लेंडर प्लस के लिए हम आपको लेके आए हैं। मस्त अलाउ व्हील बहुत बढ़िया डिजाइन में आपको ओरिजिनल वाला उतार के हम आपको एस वाला अलाउ व्हील डाल के आपको दिखाने वाला हूँ। तो गाइस वीडियो में पूरा बने रहेगा। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लगे। सिर्फ इस तरह का अलाउ से रिलेटेड और बाइक से रिलेटेड हर तरह का जानकारी आपको देते रहता हूँ। मॉडिफाई से रिलेटेड मतलब चौड़े चौड़े टायर भी डाल के दिखाता हूँ, अलाउ व्हील डाल के दिखाता हूँ, सारा चीज़ आपको डाल के दिखाने वाला हूँ। प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, और डब्बा खुलने से पहले आपको दिखा देता हूँ। देख सकते हो गाइस ये वाला हमारे पास ये अलाउ व्हील का लुक देख सकते हो कितना बढ़िया लुक है। तो गाइस ये ओनली आपको 5500 रुपये में आसपास आपको मिल जाएगा। अगर आपको चाहिए ना, आपको यहाँ पर क्लिक भी दिखाई दे रहा होगा, आप यहाँ से जा खरीद सकते हो। अगर आपको टायर चाहिए तो टायर भी आपको यहाँ पे क्लिक भी दिखाई देता होगा, आप यहाँ से जा खरीद सकते हो। बहुत सस्ते प्राइस में आपको ये वाला मिल जाएगा। अगर आप हमारे दुकान पे आ रहे हो, सब कुछ आ रहे हो, सारा चीज़ आपको डिजाइन में बहुत अच्छी तरीके से आपको मिल जाएगा। तो गाइस इसको रखता हूँ साइड में, हम आपको फिटिंग करके सारा चीज़ आपको डिटेल में बताऊंगा। वीडियो पूरा एंड तक देखना, हर चीज़ का आपको डिटेल में बताऊंगा। कम बेसी कैसे फिटिंग किया जाता है, कैसे बैटरी निकाला जाता है, कैसे टायर फिटिंग किया जाता है, सारा चीज़ आपको डिटेल में बताएंगे हम। तो वीडियो में पूरा बने रहे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले कि बाइक से रिलेटेड टायर से रिलेटेड हर तरह की जानकारी आपको हम देते रहता हूँ। सो गाइस हम आपको टायर खोल के आपको दिखाता हूँ। देख सकते हो गाइस हमारा जो पीछे वाला टायर है खोल गया है, और खोल के आपको फिटिंग करके हम आपको दिखा रहे हैं। अच्छी तरीके से खोलेंगे, फिटिंग करके सारा चीज़ आपको हम डिटेल में बनाएंगे। तो वीडियो पूरी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो। सकते हो ये वाला हमारे पास ओरिजिनल है, ये वाला पीछे वाला, ये वाला चीज़ हम आपको एक्सचेंज करके आपको दिखाने वाला हूँ। देख सकते हो डिज़ाइन कितना मस्त है ना। कैसे हम आपको कैमरा वाला जो स्टैंड है वो साइड करके हम आपको दिखाएंगे। बिल्कुल बने रहे वीडियो में। इधर घुमा दे, आपको दिखाई दे रहा है ना? हाँ दिखाई दे ही रहा है। अब हम आपको फिटिंग करके दिखाएंगे। वो अलाउ व्हील वहाँ पे रखा हुआ है, इसको जो रबर है, बेरिंग है, सारा चीज़ हम आपको निकाल के दिखाएंगे। प्लीज़ वीडियो पूरा एंड तक देखिए, और कैसे बेरिंग निकलता है नहीं निकलता है कभी आप सीख सकते हो। देख सकते हो इसका जो रबर है पुराने वाला, वो रबर पहले निकाल लिया हूँ। और ये वाला टायर ना ट्यूब वाला था, उसमें पुराना टायर डलवाया हुआ था। तो पुराना टायर ना टायर ट्यूब उस पर डाल देंगे। उसने बोला हमारा बजट नहीं है, इस करके वो 5000 रुपये लेके आया तो सिर्फ अलाउ व्हील डलवाया। और उसके बाद उसने बोला 2 दिन बाद हम टायर नवा डलवाएंगे। तो देखो भाई अगले का मर्जी है, अगले को बजट के हिसाब से सब कुछ तरीक़ा से इसका बैटरी निकालता हूँ। बैटरी निकाल के हम आपको दिखाऊंगा। अच्छी तरह से वीडियो में बने रहे। कस्टमर हमारे साथ बैठ गया और बातचीत कर रहा है, इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है। तो सारा चीज़ आपको डिटेल में बताएंगे। फटाफट थोड़ा वीडियो फास्ट कर देता हूँ। तो इसका जो छेनी है, जो एक्सल ले लेता हूँ, जो बैटरी निकालने के लिए हमारे पास ज़रूरत पड़ेगा थोड़ा। और वो देख सकते हो लेके आ गया हूँ। ए वाला से हम बैरिंग निकालेंगे, फिर आपको हम दिखाएंगे कि बैरिंग कैसे निकलता है नहीं निकलता है। बैरिंग जो ओरिजिनल एजेंसी के साथ जो रिम लग के आता है ना, उससे तो बैरिंग बहुत मुश्किल निकलता है। तो आप जब भी निकालो तो आप एक्सपीरियंस से निकलवाओ, जब भी निकालो। तो हमसे कभी निकल नहीं रहा था, तो बाकी हमको निकालने का तो एक्सपीरियंस है, कैसे निकाला जाता नहीं निकाल जाता। तो हम तो 5 मिनट में निकाल लेता हूँ। मुझे पता है निकालने का तरीका, सब कुछ पता है डिटेल में। सो गाइस वीडियो पूरा एंड तक देखना। इसका प्राइस जैसे बता दिया कि आपको 5500 का आपका ये 16 अलाउ व्हील मिल जाएगा। अगर टायर मोटा खरीदना चाहते हो तो आपको 2100-2200 में आपको टायर मिल जाएगा। फिटिंग का एक्स्ट्रा लगेगा, फिटिंग का आपका 300-400 रुपये एक्स्ट्रा लगेगा, सारा कुछ है। वही अगर पुराना वाला देना चाहते हो तो 1500-2000 रुपये में जो ओरिजिनल वाला एजेंसी के साथ लग के आता है वो भी आपको वापस हो जाएगा। तो वीडियो पूरा बने रहे। थोड़ा और काम कर लेता हूँ, तब तक आप वीडियो एंजॉय करें। नवा 1100 का अगला है, 1100 का मिल गया नवा बजट तो नहीं है। 500 का बात नहीं है, कपड़ा वो भी लाया और हमने पा लिया है। यहाँ पे 100 नंबर टायर 110 नंबर टायर पाने हैं ते मोला मराड़ लग जाओ मेरे कहना है। ये होलसेल कपड़े वाले का काम कर
बताए ना लोग ऐसा कि बाजू पहले देखा था उधार जैसे लगे कि अब ऐसा पूछता है आना आना कर दो काला जाना कल हाँ पार्टी 12 कल बोल सिंपल है सिंपल सवा नंबर पे मैं फोटो दिखा रहे कितना का साइज होना उन्ना नंबर को वो छे कितने वो सो वो भी नया 110 है वो वो चेक कर ले आप यार वो सेम लगे आयो बोला भी बोल दो मत बोले बोले कौन करा नहीं वो 9000 का ਸੀਗਾ ਵੱਡੇ ਉਹ ਸਾਵਰ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਇਹ ਥੋੜਾ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਸੀਗਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਉਣ ਨਾ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਸਮਝ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਪਹਿਲੇ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਲੈ ਜਾਉਂਗੇ ਇਹਦੀ ਇਹ ਗਾਰੰਟੀ ਆ ਚੀਜ਼ ਵਧੀਆ ਹੈ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਹੈ ਇਹਦੀ ਗਾਰੰਟੀ ਆ ਨਾਲੇ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਚੱਲਦਾ ਹਾਂ। ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜਾਂ ਟੁੱਟ ਭੱਜ ਗਈ ਜਾਂ ਬਿੰਗੀ ਡਿੰਗੀ ਹੋ ਗਈ ਫੇਰ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਕਿੱਥੇ ਬੰਦੇ ਸੀਗੇ ਤੇ ਮੈਂ ਦੋ ਬੰਦੇ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਵਾਪਸ ਹੋ ਕੇ ਆਇਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਦੀ ਗਾਰੰਟੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਉਹਨੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲੇ ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਕ ਮੈਂ ਸਰਦਾਰ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਗਿਆ ਆਹ ਵੀ ਮਹਿੰਗਾ ਸੀਗਾ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਐਸੇ ਲੱਗੀ ਉਹ ਸਸਤੀ ਸੀਗੀ ਉਹ 6500 ਦੀ ਸੀਗੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸੀਗੀ ਉਹ 9000 ਦੀ ਸੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਮੈਂ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਗਿਆ ਇਹ ਸਸਤਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਮਹਿੰਗਾ ਸੀ एक साइकिल है जो बजिया है जो रोड पल्ले पतली है ਉਹ ਸਲਾਹ ਤੋਂ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਉਸ ਤੋਂ ਚੌਂਕ ਤੋਂ ਪਰੇ ਗਲੀ 'ਚ सारे दुकान से गली नहीं है हेलो पंजाब में मिल गया मिल गया ਕਰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਆ ਅਰੇ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਰਾਉਣਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਸਾਥੇ ਆ भाई यही 5-6 साल होगा 100 पूरा करना बाद में जितना मर्जी तैयार रख लो मनी नहीं करना काम ਭਾਈ ਉਹੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੌਂਕ ਆ ਉਹ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ हाँ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਸ਼ੌਂਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਪਈ ਪੂਰਾ ਰਹਿਣਾ ਕਰਨਾ हर बंदे का उम्र का 100 बंदा है कहने की गल नहीं सच्ची गल है यार लोग कहते हैं ना पैसा बर्बाद ਸਾਡਾ ਮਾਲ ਵੀ ਉੱਥੇ ਹੀ ਆਉਂਦਾ नहीं ऐसे लुधियाना मंगाए थे तो बंद करते मंगाना तो फायदा नहीं होया कुछ भी सारा पुराने और दारू की 15-15 किलो सारा सेट उतर गया सीगा अब बिकता है नहीं सीगा ਇਹ ਵੀ YouTube ਤੇ ਪਾਉਂਦੇ हाँ ਚੈਨਲ चार ऑर्डर ਤਾਂ ਰੀਲ ਕੱਟ ਕੇ ਪਾਉਂਦੇ नहीं लोग नहीं दो ना
काफ़ी लॉन्ग वीडियो पाई है 8 मिनट 10 मिनट नहीं मैं कट भी वाला बिल्कुल ਉਹਦਾ ਗ੍ਰੇਡ ਬੜੀ ਤੋਂ वो रबर करते हैं ਆਪ ਨਹੀਂ ਹੈ इधर मर्जी कर दो ना पहला कल कितने बजे काम करेगी 8 बजे तक ਤੇ ਟਾਇਰ 8 ਵਜੇ ਆ ਸਵੇਰੇ ਜਾਂ ਲੇਟ ਆ टायर के बारे में दस दिन टायर का भी डिटेल दस दी हवा हवा है भी हवा करो वहाँ गड्डी रास्ते में आया थी ना दौड़ गया रमन कोई और भी क्या एक बात से एक बात नहीं होता कोई किसी चीज होंगी कोई कोई वाला काट के पाया जैक टुट्टी ले रहन दे ਵੱਡਾ ਵਾਲਾ ਲੱਗਣਾ ਇਹਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਮੋਟਾ ਜਿਹਾ ਗੱਡੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਮੋਟਾ ਹੀ ਗੱਡੀ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹਦੇ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਮੋਟਾ ਨਾਲ ਉਹ ਨਹੀਂ
मीटर हाँ जी हाँ जी ये थोड़ा जा बस छोड़ दे।